गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग एंड चैनल। आप सबको स्वागत है मेरी वीडियो में। सो गाइस, मैं आपको कुछ स्पेशल दिखाता हूँ आज मेले का। आपको आवाज़ भी आ रही होगी। हो गया। रुको, ये पकड़ लो सामान। नमस्कार। अपनी तो जैसे तैसे, थोड़ी ऐसे या वैसे, अपनी तो जैसे तैसे, थोड़ी ऐसे या वैसे कट जाएगी। आपका क्या होगा, आपका क्या होगा, अपने आगे न पीछे, चलते हैं मेले के अंदर और मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ मेलों की खास चीज़ें, यम्मी चीज़ें और बेहतरीन चीज़ें। तो चलते हैं गाइस। कौन? आप लोग देख सकते हैं हम आ चुके हैं गणेश मंदिर। मैंने आज आपको मेले की चीज़ें दिखाई, स्पेशल शॉट्स मारे सिनेमैटिक की तरह। चलो कोई बात नहीं, बताना गाइस कैसे लगे और चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक ज़रूर करना। पर इसी बात पे वीडियो ख़त्म करते हैं, बोलते हैं गणपति बप्पा मोरिया। चलो गाइस, बाय बाय, टाटा सी यू, मिलते हैं अगले ब्लॉग में।